इस दादी के पास एक हरा तोता और एक गुलाबी तोती होती है। गुलाबी तोती हर दिन अंडे देती है। दादी अंडे को देखकर खुशी से बौखला जाती है, पर यह हरा तोता अंडा नहीं देता था, तो दादी चूहे मारने वाली दवा इस पिज्जे में मिला देती है और इस हरे तोते को खिला देती है। अब हरा तोता का पेट खराब हो जाता है, जिससे हरा तोता हर सेकंड हर मिनट हरे अंडे देने लगता है। दादी इतने सारे अंडे देखकर खुशी से पागल हो जाती है और सभी अंडों को ट्रक में भरकर बाजार बेचने जाती है। तभी दादी का ट्रक का एक्सीडेंट हो जाता है, जिससे दादी मर जाती है। अब बेचारा हरा तोता रोने लगता है, क्योंकि दादी के लिए किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।